ये एक ऐसे पक्षी की कहानी है जो उड़ नहीं सकता। उसका नाम चिड़िया है और उसे आसमान में उड़ते हुए दूसरे पक्षियों को देखना बहुत पसंद है। चिड़िया ने हमेशा उड़ने का सपना देखा है, लेकिन उसकी उड़ान के सपने उसके छोटे पंखों की वजह से अधूरे रह गए हैं। वह अपने दोस्तों को उड़ते हुए देखती है और उनके साथ उड़ने की इच्छा रखती है। चिड़िया ने पुराने और बुद्धिमान उल्लू से सलाह मांगी कि वह कैसे उड़ सकती है। उल्लू ने कहा कि अगर वह मेहनत और धैर्य रखेगी तो एक दिन उसकी ख्वाहिश जरूर पूरी होगी।